अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पाकिस्तान में तूफ़ानी बारिशों का सिलसिला जारी है। पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में तूफ़ानी बारिशों की वजह से नहायत संगीन हालात हैं। ये जो भी आप मंज़र देख रहे हैं, ये पाकिस्तान में मौजूद दरियाए कुनहार है, जहाँ मुसलसल बारिशों की वजह से सैलाब आया हुआ है। यहाँ के लोगों को नहायत दुश्वारी का सामना है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह मुल्क पाकिस्तान को सैलाब और तूफ़ानी बारिशों से महफूज रखे।